अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम फ्रेंड खैर खैरियत से होंगे। रियाज हुसैन बात कर रहा हूँ मेरे दोस्त। आज आपके साथ हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेकर। तो ज़बरदस्त ऐसा समझो कि आज पुरानी यादें ताज़ा कर रहे हैं। दोबारा मक्खी चीनी की अब सीज़न भी आ गया है। मक्खी चीनी की एक लाट आपके सामने हाजिर है। जो मेरे दोस्त मक्खी चीनी का ऑर्डर कर रहे थे वो भी इंशाल्लाह वीडियो देखेंगे और नए दोस्त भी इंशाल्लाह इस वीडियो को देखेंगे। तो वीडियो एंड तक देखना। छोटी सी मुख्तसर सी वीडियो है और इनके अखराजात और इनकी एज और इनके रेट तीनों इस वीडियो में होंगे। जो भी भाई इसका शौक़ रखता है इसमें से 10, 20, 5 जितना लेना चाहें वो भी मिल जाएंगी। और टोटल जो है ना ये 40 बकरी है मक्खी चीनी। खट्टे कलर में भी हैं, ब्राउन कलर भी है और ब्लैक कलर भी है। 3 कलर में हैं और एज सब की बराबर है। और ये 7-8 महीने की हैं, 9 महीने की और 10 महीने की, यानी कि 10 महीने तक हैं। और कोई इसमें बकरा भी शामिल है और टोटल बकरियां ये 40 हैं। तो फ्रंट कैमरे से आपको दिखा रहा हूँ मेरे भाई ये छोटी सी वीडियो। और इनके बारे में मुकम्मल मैं आपको तफसील से बात भी करता हूँ आपके साथ और बैक कैमरे से भी दिखाता हूँ। इंशाल्लाह आपको वीडियो मज़ा देगी। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो सिर्फ लाइक कर देना। अगर आप मेरे पेज पे वीडियो देख रहे हैं मेरी तो मेरे पेज को फॉलो करके और लाइक भी करें और साथ दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो इंशाल्लाह आपको इसी तरह की मज़ेदार वीडियो हमेशा दिखाते रहेंगे। आपने हमारे साथ रहना है। तो लोकेशन मेरी आप जानते हैं, डेरा गाजी खान मेरी लोकेशन है। फार्म का नाम बिस्मिल्लाह गोट फार्म है और मेन जो मेरा एड्रेस है चुंगी नंबर 5 है, बाईपास चौक, जमपुर रोड। इस तरह की मज़ेदार वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ। 40 बकरियाँ चला फिरा के भी दिखाता हूँ और बैक कैमरे से भी दिखाता हूँ। आप देखें इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। आप बैक कैमरे से देखें। अरे अरे रुकिए जरा, हमारी बात तो सुनिए। इतनी मेहनत से हमने वीडियो बनाया है, एक लाइक तो बनता है। इतने बड़े यूट्यूब पर आप अगली दफा कैसे ढूंढेंगे? तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को प्रेस कर दे। डरिए मत, ऐसा करना बिल्कुल फ्री है, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। माशाल्लाह मेरे भाई दिखा रहा हूँ आपको बैक कैमरे से। बकरियां ज़बरदस्त है माशाल्लाह। जो दोस्त इसकी नस्ल को जानते हैं वो तो इतना ज़्यादा हमसे इंटरव्यू भी नहीं लेते, लेकिन काफ़ी दोस्त हैं आज मुझसे कह रहे थे कि रियाज भाई हमें मक्खी चीनी की जो है ना बहुत ज़रूरत है। मक्खी चीनी बकरी का हमने लाट और रेवड़ बनाना है बड़ा और फार्म बनाना है। तो उनके लिए ये वीडियो है। वीडियो मेरी वो भी देख रहे होंगे इंशाल्लाह। तो बाकी मेरे भाई अच्छी चीज़ जो है ना आपको मुनासिब रेट पे हम ही देते हैं। ये घास खा रही हैं, जंतर इनकी जो खुराक है ये जंतर भी है। अगर आप भूसा या तूड़ी डालें तो वो भी इंशाल्लाह मज़े से खाएंगी ये, क्योंकि खाती हैं। हम डालते हैं ये खुरलियाँ आपके सामने पड़ी है ना, इसमें भूसा और जो है ना तूड़ी और चौकर ये मिक्स करते हैं। या तो पट्ठे कुतरे हुए मक्की के वो भी डाल सकते हैं आप। और इसके अलावा अगर अस्टाला लूसन अपने मौसम में होता है तो वो भी इनको आप डाल सकते हैं। और इसके अलावा मेरे भाई अगर इसमें खल बिनोले वाली इनको दें तो वो भी बेस्ट है। बिनोले वाली खल वो भी दी जाती है, वो पानी में भिगो के बकरियों को वो भी दी जाती है, बिनोले वाली खल जो होती है। और इसके अलावा अगर आपने गंदम देनी है तो फिर इनके कलर, इनके खूबसूरती और बढ़ जाती है, मोटापा इनके ऊपर आ जाता है, गोश्त बना लेती है, बड़ी बकरियां हाइट बड़ी बन जाती है। फ़िलहाल जो इनकी एज है ना 8 महीने है, 9 महीने और 10 महीने है। ये 10 महीने की पट्ठे हैं और 11 माह की कुछ इसमें मौजूद खड़ी हैं, क्योंकि क्रास वाली है। सारी एक ही रेट में हैं, एक ही रेट में मिलेगी आपको। तो बड़ी छोटी, वैसे छोटी तो कोई नहीं है, सारी एक ही हैं, एक जैसी हैं। लेकिन इनको मैं ज़रा चला फिरा के आपको दिखाता हूँ। वैसे घास खा रही हैं, लेकिन अखराजात के बारे में मैं हर वीडियो में आपको आगाह करता हूँ कि जो इनके अखराजात है ना मेरे दोस्त, खर्चाजात, एक बकरी का समझो जब बड़ी बकरी होती है ना तो उसका 900 कुछ रुपये खर्चा, 937 वगैरह आ जाता है खर्चा। लेकिन समझो कि इसका आपके ऊपर इनका 700 रुपये खर्चा आएगा महाना। फ़ी बकरी का 700 रुपये आएगा, क्योंकि ये छोटी है। पूरी बकरी जिला तो नहीं खा सकती, बड़ी बकरी जिला जितना दूध वाली बकरी होती है, दूध देती है, वो ज़रा ज़्यादा खाती है। तो इसका तकरीबन 700 रुपये ख़र्चा लगा लें। ये बकरी है 40 में से, यानी कि आप समझें कि इसका 28,000 रुपये तो ख़र्चा आएगा महाने का। 28,000 रुपये 40 बकरी का। अगर आप 6 महीने ये पालते हैं तो इंशाल्लाह अभी क्रॉस हो रही हैं, 6 महीने तक या 7 महीने तक ज़्यादा से ज़्यादा ये बच्चे दे देंगी।
अब तो आपको मिलेंगी मुनासिब बहुत सस्ते रेट में। जब ये बच्चे दे देंगी तो आप समझना कि बच्चे वाली मक्खी चीनी 50,000 रुपये की मिलती है, 55 की मिलती है, 45 की मिलती है, ठीक है ना, इससे कम नहीं होती। तो आप समझें कि 2 से 4 गुना इसका अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा और VIP मुनाफा बचता है। बाकी मेरे भाई मैं आपको चला फिरा के ज़रा दिखाता हूँ, तफसील भी थोड़ी सी बताता हूँ, रेट भी बताता हूँ। इंशाल्लाह आपको वीडियो पसंद आएगी। लोकेशन मेरी आपको पता है डेरा गाजी खान है और चुंगी नंबर 5 बाईपास चौक जमपुर रोड, ये मेरा एड्रेस है। और इसके अलावा अगर गूगल मैप्स पे आप देखना चाहें तो गूगल मैप्स पे मेरी लोकेशन है, बिस्मिल्लाह गोड फार्म लिखेंगे तो गूगल मैप्स पे मेरी लोकेशन भी आ जाएगी इंशाल्लाह। बाकी बकरियां थोड़ा सा मैं चला फिर आके आपको दिखा दूँ। वीडियो छोटी सी है, इंशाल्लाह आपको मज़ा देगी। बड़ी वीडियो मैं इतना नहीं बनाई मैंने, लेकिन छोटी सी वीडियो है, ठीक है। ये घास खा रही हैं, घास खाती हुई बकरियों की मैं आपको चला फिर आके भी दिखाता हूँ ज़रा। माशाल्लाह ये देखें मेरे भाई, ये बकरा जा रहा है और ब्लैक मक्खी चीनी, ब्राउन मक्खी चीनी, कलर देखें इनके, कलर भी आपको माशाल्लाह बहुत अच्छे लगेंगे क्योंकि खूबसूरत बड़ा एक ज़बरदस्त 40 बकरी का रेवड़ है और है भी सारे VIP बड़ी, कोई छोटी नहीं है। इसमें सारी बड़ी बड़ी बकरियां हैं और इस तरह की बकरियां काफ़ी दोस्तों की डिमांड भी होती है, लेकिन आज हम भी आपको दिखा रहे हैं बड़ी ज़बरदस्त क्वालिटी में, प्योर मक्खी चीनी में, खट्टे कलर में और अच्छी और VIP क्वालिटी में। और इसकी ज़्यादा से ज़्यादा ये 6 माह तक अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे दे देंगे क्योंकि ये क्रॉस हो रही हैं, सारी क्रॉस के काबिल हैं ये सारी बकरियां। और इसमें बकरा भी 7 मौजूद है और बाकी बड़ी बकरियां भी इसमें खड़ी हैं, कुछ दाने बड़े भी हैं, साल से ऊपर वाले कुछ दाने खड़े हैं, ये देखें। तो लेकिन रेट इनके मुनासिब आपको देंगे इंशाल्लाह। जो रेट हैं वो मेरे होते भी बहुत कम हैं और फ़िक्स रेट होंगे इंशाल्लाह आप दोस्तों के लिए। देखें ये लाट, बड़ी प्यारी लाट माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें, ये चला फिर आके दिखा रहे हैं दोस्त, चीज़ देखें क्वालिटी में माशाल्लाह कमी नहीं है। क्वालिटी में ये चीज़ होनी चाहिए तो बड़ा मज़ा करती है माशाल्लाह। ये देखें, इसके रेट मैं आपको बताता हूँ, रेट इंशाल्लाह बहुत मुनासिब होंगे आप दोस्तों के लिए। और लाट भी बड़ी VIP है, एक ही लाट एक ही दोस्त को अगर सारी लेना चाहेंगे तो आपको मिल जाएंगी, अगर कुछ कम लेना चाहेंगे तो फिर रेट ऊपर नीचे होगा। ये बाकी 10 बकरियां 15 बकरियां हमारे पास सफ़ेद भी खड़ी हैं, गुलाबी में जो टेडी गुलाबी हैं वो भी खड़ी हैं, ठीक है। रेट मैं आपको बता देता हूँ, रेट मक्खी चीनी बकरी है और इनके जो रेट है ना मेरे भाई आपको देंगे ये फाइनल में दे देंगे, जो ही दोस्त लेना चाहेगा 17,500 रुपये, ठीक है मेरे दोस्त। 17,500 के हिसाब से आपको ये मिल जाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है। आगे अगर कोई किस्म का मशवरा कोई लेना हो तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम।